देहरादून में एसडीआरएफ की सभी टीमों को एसडीआरएफ कंट्रोल रूम जॉली ग्रांट से भूकंप, दुर्घटना, भूस्खलन जैसी आपदा से निपटने के लिए मॉक ड्रिल करवाई गई। इस दौरान एसडीआरएफ की सभी टीमों को काल्पनिक घटना की सूचना दी गई और तुरंत ही ये सभी टीमें घटनास्थल पर पहुंची। रेस्क्यू अभियान चलाने का आदेश दिया गया। तो इस तरह किसी भी आपदा से निपटने के लिए खास मॉक ड्रिल करवाई गई थी, जिसमें एसडीआरएफ की टीम मौजूद रही। भूकंप, भूस्खलन जैसी तमाम आपदाओं को इस दौरान रखा गया था, काल्पनिक स्थिति बनाई गई और उसके बाद इन सभी टीमों ने मॉक ड्रिल किया।